माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस फाइनली आज हम अपनी दूसरी गाड़ी की डिलीवरी लेने के लिए जा रहे हैं। अभी रेडी हो गए हैं सबके सब। इसके बाद फिर ब्रेकफास्ट करते हैं और पूरी फैमिली निकलते हैं। मामा जी भी आ गए हैं, चाचा जी भी आ गए हैं और भी कुछ लोग, शुभम लोगों को मैंने बुलाया और इसके सर और भी कुछ लोग हैं। यहीं पे बगल में ही है शोरूम, जोन सी गाड़ी हम लेने जा रहे हैं वो तो आप थंबनेल में टाइटल में देख ही लोगे। फिलहाल चलते हैं। मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ, बहुत ज्यादा भाई, बहुत एक्साइटमेंट हो रही है। तो भी जाने से पहले ओरियो को भी नहला दिया है, बिकॉज शोरूम में जाएगा ना गाड़ी डिलीवरी लेने के लिए। है ओरी? अभी नहीं। बिल्कुल साफ सुथरा बन के जाएगा ना गाड़ी लेने के लिए। मम्मी सब चीज़ों का ध्यान रखती है क्योंकि आज बहुत लोग वहाँ देखेंगे ओरियो को, तो ओरियो साफ सुथरा लगना चाहिए ना, इसलिए ओरियो को नहला दे जल्दी से। तो फिलहाल अभी मैं मंदिर में आ गया हूँ। आज पहला नवरात्रि है तो हमने जोत भी जलाई है, तो प्रणाम करते हैं और फिर ब्रेकफास्ट करते हैं। और ये हमने जोत जलाई है जो कि पूरे 9 दिन तक, नवरात्रों तक जलती रहेगी, इसको बुझने नहीं देंगे। तो माता रानी से आशीर्वाद लेते हैं कि इसी तरह से हम ग्रो करते रहें, माता रानी की कृपा बनी रहे। बाकी मंदिर बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है, अच्छे सजा दिया आज हमने। तो आज ब्रेकफास्ट में आलू वाले चावल और साथ में जूस पी रहा हूँ मैं तो। ओहो रेड रेड। तो अभी गाइस फिलहाल हम तो निकलते हैं क्योंकि वहाँ पे ना डॉक्यूमेंट का काम होंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, तो वो काम हम कराते हैं। बगल में ही है शोरूम, तो फिर पापा जी और मम्मी को लेने आ जाएंगे जब डिलीवरी लेंगे। तो अभी सिर्फ हम तीनों भाई जा रहे हैं गाड़ी के शोरूम। तो अभी हम आए निर्मल भैया के पास में। निर्मल भैया को कैसे भूल सकते हैं, उनको भी लेते हैं साथ में, फिर चलते हैं। हम पता है कहाँ जा रहे हैं? डिलीवरी ले गाड़ी लेने। हाँ तो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं महिंद्रा के शोरूम में। अभी गाड़ी दिखाएंगे कौन सी है। बहुत सारे कमेंट में गैस कर ही लिया था कि ये वाली गाड़ी है और यही वाली गाड़ी है हमारी। आज सौदा चला के ले जाएंगे इसको घर। इंटीरियर तो एकदम लग्जरी है इसका, देखो सनरूफ है पूरा बड़ा, एंड पीछे से लुक देखो गाइस इसकी, क्या अलग ही लुक है इसकी। इसका लोगो अलग है, बहुत हल्का नहीं है ये। हाँ। इनोवा का तो डबल भारी है, इनोवा का तो खुलता ही नहीं है, इसका देख बहुत हल्का है। लेकिन यार बूट स्पेस नहीं है इसमें। तो अभी हमको यहाँ पे सब्सक्राइबर मिल गए हमारे, इनकी भी कार की डिलीवरी आज। शर्मा जाता है वो। ले पापा जी मम्मी को ले आ, तू तो यही है ना। हाँ। तो ये हमारे सब्सक्राइबर हैं, इनकी भी डिलीवरी आज। थार ब्लैक कलर में, क्या मस्त लग रही है। बैठ जाऊँ क्या? बैठ जाऊँ भाई, बहुत ही ऊंची है तो। काश हमको मिल जाती है। इसकी 1 साल की वेटिंग है। आज देखो कितनी सारी गाड़ियाँ यहाँ पे डिलीवरी के लिए। तो हमारे पंडित जी भी आ गए, हमारे चंदू भैया। अरे कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ। अरे कुछ नहीं होता, चलो ना हमारे साथ में, वो कुछ करेगा थोड़ी ना। तो अभी शुभम भी आ गया। कैसे लग रही गाड़ी हमारी? ये रही, झूठ बोल रहा है। यही तो है। नहीं। अरे यही है। तो मुझे कैसा लग रहा है आपको? अच्छा बढ़िया लग रहा है। तो मम्मी से रिवील कराएंगे गाड़ी को, बस रेडी होने वाले 10 मिनट में इंश्योरेंस हो जाएगा। यहाँ पापा जी हैं, मामा जी हैं, चंदू भैया हैं, ओरियो है, बाकी बच्चा पार्टी वहाँ पे, चाचा जी यहाँ पे। तो फिलहाल मैं ओरियो को बाहर लेके आया, उसको वॉशरूम वगैरह जाना होगा ना। ओरियो हो गया क्या? हो गया। तो अभी गाड़ी हमारी रेडी है रिवील होने के लिए, एंड पूरी फैमिली यहाँ पे, सभी के सभी एक्साइटेड हो। तो गाइस फाइनली हमारी गाड़ी बाहर आ चुकी है डिलीवरी के लिए और वो पूरी अच्छे से ढक दी है। और यहाँ पे केक आएगा। पहले तो दिखा तो दी, अब ढकने का क्या फायदा। तो गाइस फाइनली टाइम आ चुका है हमारी गाड़ी रिवील होने का। कैसी लगी XUV 700? ये रही हमारी XUV 700। कैसे घुमाना है? ऐसे घुमा के ऐसे। मतलब मैं राउंड मारूं? चाबी, बड़ी वाली चाबी।